नदी की ब्रिज पे जो कोई भी लोग हो सब किनारे निकल जाओ। अब ये गिरना नदी में एक लड़का बह चुका है। की कलम लगना चाहिए, लगना चाहिए, लगना चाहिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय अदर व्लॉग। तो कैसे हो? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है आज जुमे का दिन है, तो आज हम जाने वाले हैं गिरना नदी। हमारे मालेगांव शहर की गिरना नदी, वहाँ पानी छोड़ चुका है, बहुत सारा पानी आया, बहुत ज़्यादा, बहुत ही हाई लेवल का पानी आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो अभी चल के कवर करके देखते हैं यहाँ पर पब्लिक कितनी ज़्यादा है। आपको नीचे दिख रही होंगी, पूरी पब्लिक को हम कवर करके आपको दिखाने वाले, A to Z कवर करके दिखाने वाले हैं। और कितनी पब्लिक कैसे कैसे आ रही है, किस तरीके से आ रही है, आपको दिख ही रहा है। तो वीडियो पे पूरा बने रहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे महिलाएं रिक्शे पे आ रही है, रिक्शे का भाड़ा लगा कर आ रही हैं। बहुत सारे भाई लोग जो है टू व्हीलर पे भी अपनी फैमिली को लेके आ रहे हैं, कोई रिक्शे पे लेके आ रहा है। और यहाँ से नीचे देख सकते हैं कितना सारा पानी, कितना हाई वोल्टेज पानी छोड़ा गया है। और बहुत सारे लोग नीचे जो देख सकते हो, वहाँ पे देख सकते हैं पानी के पास खड़े के पानी का दर्शन कर रहे हैं, उसको देख रहे हैं, सेल्फी लिया जा रहा है, हाथ पैर धोया जा रहा है, देख सकते हैं आप। और यहाँ से भी अल्हम्दुलिल्लाह देख सकते हैं। वाह क्या बात है, लोग फैमिली को गाड़ी पे लेके आ रहे हैं, अपने बच्चों को भी साथ में बिठा के लेके आ रहा है। कोई डबल सीट लेके आ रहा, कोई ट्रिपल सीट लेके आ रहा, कोई 4 सीट बैठा के लेके आ रहा है। और रिक्शे में तो भर भर के आ रहे, वो भर भर के आ रहे, फैमिली के साथ भर भर के आ रहे। अम्मा खुआ गए बाज़ार करने, और बाज़ार से वहाँ अम्मा को लेके आए गिरना नदी पे, भर भर के आ रहे दोस्तों, भर भर के 80 रुपया, 100 रुपया, 150 रुपया लगा के गिरना नदी आ रहे पानी देखने के वास्ते। आज यही पूरा कवर करेंगे। आप पब्लिक देखिएगा, पूरी पब्लिक देखिएगा, कहाँ तक का पब्लिक है यार, पब्लिक किस तरीके से एंजॉय कर रही है। ऐसा लग रहा है कि पब्लिक के लिए आज बहुत ही खुशी का दिन है, क्योंकि जुम्मे का दिन है। और इस तरीके से गर्दी और इतनी ज़्यादा हुजूम देखने के बाद यही समझ में आ रहा है कि पब्लिक का आज मूड बना है सिर्फ पानी देखने का। जहाँ नज़र उठाओगे सिर्फ पब्लिक आ रही है दोस्तों, सिर्फ पब्लिक। और इतनी ज़्यादा पब्लिक आ रही है कि पुलिस प्रशासन को आना पड़ा है। अभी यहाँ बताया गया है कि पुलिस भी आने वाली है, कुछ दोस्तों ने बताया मेरी जानकारी के हिसाब से। और शकील तहरात भाई वो भी आने वाले हैं, बताया गया ऐसे। तो अभी देखते हैं आते कि नहीं आते हैं, उनको भी हम कवर करके आपको दिखाने वाले हैं। और अभी फ़िलहाल पानी भी देख लीजिएगा कितना ज़्यादा है। और आने वाले जाने वाले की गाड़ियों भी जो है वहाँ भी रुक के लोग देख रहे हैं, अपने बच्चों को भी छोड़ दे रहे, जाकर पानी देखिएगा, ये गलत है, अपने बच्चों पर ध्यान दीजिएगा। और इस साइड भी देखो, ये बच्चे बहुत ज़्यादा मस्ती कर रहे हैं। और जाबिर भाई भी वीडियो बनाते हुए जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। और हर जगह आपको जो है बच्चे दिखाई देंगे, नौजवान दिखाई देंगे, बूढ़े, सारे लोग आपको दिखाई देंगे। अगर कोई सेल्फी ले रहा है, कोई वीडियो ले रहा है, लोग उसके पास चले जा रहे हैं। और इस जगह देखिए गाड़ी को रोक रोक के लोग वीडियो ले रहे हैं, सेल्फी बना रहे हुए, और अपनी फैमिली के साथ भी आए हुए हैं, देख सकते हैं। और पानी कितना ज़्यादा है आप खुद ही देख सकते हैं, इसका अंदाज़ा लगा सकते हो। लेकिन मालेगांव शहर की पब्लिक जो है, जुमे का दिन छुट्टी का दिन होता है मालेगांव शहर में, और इसका एंजॉय करते हुए लोग पूरे फुल मूड में आज आ चुके हैं, देख सकते हैं। जहाँ नज़र उठाओगे वहाँ आपको पूरी पब्लिक दिखेंगी, देख सकते हैं कितनी ज़्यादा पब्लिक है दोस्तों। जब हम यहाँ गिरना नदी आ रहे थे तो पब्लिक में हमें पहले ही रास्तों में इतनी ज़्यादा पब्लिक में ट्रैफिक जाम मिली हमें। लोग गिरना नदी आ रहे थे, कुछ लोगों से हमने पूछा भाई कहाँ जा रहे हो, तो उन लोगों ने हमें बताया भाई हम गिरना नदी जा रहे हैं, वहाँ पानी देखने के लिए। और यहाँ भी आप टू व्हीलर की लाइन देख ही सकते हैं, ऐसी बहुत सारी कतारें लगी हुई है, टू व्हीलर की, रिक्शा की लाइन लगी हुई है। लोग खम्भे पकड़ के पानी देख रहे हैं, कोई नीचे देख रहा है, कोई इंतज़ार कर रहा है कोई आगे मारने दे। और यहाँ ये मेन रोड है, मेन रोड पे खड़े होकर पानी देखना ये गलत है। आप फैमिली के साथ आए हो, अपना भी सेफ्टी का ख्याल रखो और बच्चों का भी ख्याल रखो। और सबसे मेन चीज़ है अपनी गाड़ी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखो, क्योंकि एक गलती की वजह से आपकी गाड़ी भी जा सकती है। और अगर आपकी गाड़ी चोरी हो गई तो मिलती नहीं है, बहुत परेशानियाँ हो जाती है। तो अपनी गाड़ी का भी ध्यान रखिए। और गर्दी तो आप ही देख ही सकते हैं। अभी और चलते हैं आगे, और आगे चल के दिखाते हैं गर्दी कैसी दिखती है, आगे गर्दी मिलती भी है कि नहीं मिलती है। और पानी देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा बहाव है और कितनी ज़्यादा लहरें हैं, कितनी तेज़ में पानी छोड़ा गया है। और भी आगे देखें
हम और भी आगे चलती जाएंगे और देखेंगे वाकई में गर्दी आज मिलती है कि नहीं मिलती, क्योंकि जुमे के दिन के हिसाब से हमें तो लगा क्राउड बहुत ही कम होगा, लेकिन यहाँ आने के बाद हमें लगा कि यार नहीं, ऐसा नहीं है, हमारी सोच गलत थी। इतना ज़्यादा क्राउड, इतनी ज़्यादा गर्दी, इतनी ज़्यादा आप देख ही सकते हैं। हम चलती चले जा रहे हैं और गर्दी कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। ये आखिरी स्टेप पे आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ से पूरी खिड़की खुली हुई है, ऊपर से पानी जा रहा है। खिड़की खुली नहीं है, खिड़की तो बंद ही है, लेकिन उसके ऊपर से पानी जा रहा है। और यहाँ देख सकते हैं बहुत सारे फैमिली को भी लोग लेके देख रहे हैं, बहुत सारे अकेले टू व्हीलर पे बच्चों लोगों को लिए हुए। और मुझे ये नहीं समझ में आ रहे हैं, इन लोगों को डर भी नहीं लग रही है, पूरी फैमिली को लेके आके देख रहे हैं। ये देखो यहाँ पे फायर ब्रिगेड की गाड़ी भी आ चुकी, जैसे हमने बताया था। ये आप देख सकते हैं फायर ब्रिगेड की गाड़ी आ चुकी है। लोगों को मना करा जा रहा है कि यहाँ पे ना रुकिए और पानी के पास मत जाइए। और यहाँ देख सकते हैं पुलिस प्रशासन भी आ चुकी है, लोगों को समझा रही है, लोगों को मना कर रही है कि प्लीज़ आप हटिए यहाँ से, जाइए गया, लेकिन लोगों को नहीं समझ में आ रहा है। देख सकते हैं इधर से इस साइड भी जो देखोगे ट्रक जहाँ से लोग आ जा रहे हैं, इधर से भी देख सकते हो टू व्हीलर पे लोग वीडियो बना रहे हैं, पानी की सेल्फी ले रहे हैं। और जहाँ नज़र उठाओगे वहाँ पर आपको महिलाएं ज़रूर दिखेगी, बच्चे भी दिखेंगे, बूढ़े बड़े जवान सब। तो चलते हैं, अभी देखते हैं कहाँ तक का फायर ब्रिगेड की गाड़ी जाती है और लोगों को हटा पाती है कि नहीं हटा पाती है। ये अपना जो गाड़ी का हॉर्न होता है वो भी चालू करके लोगों को आगाह कर रही है, लोगों को हटाया जा रहा है। आप देख ही सकते हैं लोगों को टू व्हीलर से आए हुए हट रहे हैं, देखने के बाद भी कुछ लोग हट नहीं रहे हैं। और यहाँ पे जो ऑफिसर लोग उनको बता रहे कि हटिए, यहाँ से जाइए, आपके लिए ख़तरा है, पानी मत देखिए और ना ही पानी के पास जाइए। बहुत सारे लोग हैं, देख सकते हैं, और पानी के देखने के लिए, लेकिन फिर भी अभी बहुत सारे लोग जो एक के बाद रिक्शे में आते ही चले जा रहे हैं, फोर व्हीलर टू व्हीलर पे लोग आते ही चले जा रहे हैं। ये देख सकते हैं डबल टिबल चौबल सीट ऐसे लोग आ रहे हैं, कुछ दोस्तों के साथ आ रहे हैं, कुछ फैमिली के साथ आ रहे हैं, कुछ अपने बच्चों को भी लेके आ रहे हैं। आप खुद ही देख सकते हैं यहाँ पे नज़ारा। और जो ये मेन रोड है, ये मेन रोड है गिरना नदी का, ये पुल और ये मेन रोड है। यहाँ पे गाड़ी आते जाते रहती है 24 घंटे, ये सर्विस रोड है, ये चालू ही रहती है। उसके बाद भी इतना ज़्यादा हुजूम दिख गया, इतना ज़्यादा। आप यहाँ लाइन देख सकते हो, यहाँ से बहुत ज़्यादा लाइन है। और नीचे ये नीचे देखो, नीचे पानी के पास लोग गर्दी लगा के खड़े हुए हैं, देख सकते हैं कितना ज़्यादा। यहाँ अब भी लोगों को हटाया जा रहा है ताकि हट जाए। पानी अगर ज़्यादा बढ़ जाता है तो ये नुकसानदेह, बहुत ज़्यादा खतरे की घंटी है, इसलिए लोगों को हटाया जा रहा है ताकि कोई नुकसान ना हो। और देख सकते हैं लोग हट भी रहे हैं, धीरे धीरे लोगों को हटाया जा रहा है। और यहाँ से अभी भी पब्लिक जो है धीरे धीरे हट रही है, लोगों को हटाया जा रहा है ताकि कोई चीज़ की दिक्कत परेशानियाँ सामना ना करना पड़े पब्लिक को भी और पुलिस प्रशासन का भी, क्योंकि पुलिस भी आने वाली है, बताया गया। ऐसा मैंने पूछा कि पब्लिक अगर नहीं मानती और नहीं हटती है तो पुलिस को बुलाया जाएगा। आप देख ही सकते हैं फाइनली पुलिस आ चुकी है, लोगों को हटा रही है, लोगों को यहाँ से जाने के लिए कह रही है कि प्लीज़ आप हटिए, जाइए यहाँ से, आप यहाँ रुकिए मत, आपके लिए ख़तरा है, नुकसानदेह है। और अपने बच्चों को भी यहाँ से लेके जाइए, आप भी जाइए और यहाँ आइएगा मत प्लीज़। पुलिस भी यही समझा रही है लोगों को, लेकिन पब्लिक को समझ में नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी पब्लिक को नहीं समझ में आ रहा है। आप देख ही सकते हैं। और शकील तैराक भाई भी आ चुके हैं, लोगों को समझा रहे हैं, लोगों को हटा रहे हैं ताकि पब्लिक को ये चीज़ समझ में आ जाए। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं कमेंट में बताइए। मालेगांव शहर गिरना नदी आज जुमे। हेलो, गिरना नदी की ब्रिज पे जो कोई भी लोग हो सब किनारे निकल जाओ। अब ये गिरना नदी में एक लड़का बह चुका है।